जय श्री राम, जय हनुमान। तो दोस्तों, अगर आपके घर में भी रात के समय छत पर धम धम की आवाज़ आती है या पायलों के छनकने की आवाज़ आती है या रात के समय ऐसा लगता है कि कोई आपका मेन गेट का दरवाज़ा बजा रहा हो, तो इसके कई कारण हो सकते हैं। तो आज के वीडियो में हम यह जानेंगे कि यह क्यों होता है। तो दोस्तों, रात के समय 10 बजे के बाद और सुबह ब्रह्म मुहूर्त से पहले कई नकारात्मक शक्तियाँ विचरण करती है। तो मुख्य कारण यह होता है कि अगर आपका घर किसी हॉस्पिटल के नज़दीक है या किसी रेलवे ट्रैक के, या अगर आपका घर शमशान घाट के नज़दीक हो, तो यह आवाज़ आना स्वाभाविक है, क्योंकि आसपास कई नकारात्मक शक्तियाँ होती है जो कि विचरण करती है, जिस कारण से ऐसा होता है। तो दोस्तों, अगर आपके साथ भी ऐसा होता है और अगर आप इस समस्या का समाधान जानना चाहते हैं, तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं इसके ऊपर वीडियो बना दूंगा। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि सबसे पहले आप तक वीडियो पहुंच सके। और इसके अलावा अगर आपका कोई प्रश्न हो तो कमेंट में पूछ सकते हैं।